वेलकम बैक टू द चैनल। और आज के इसमें व्लॉग में दिखाऊंगा मैं बैली एंड नेचर ट्रेल। ये ट्रेल सिडनी में है और जॉर्ज स्ट्रीट के पास में है। तो मैं आज इस व्लॉग में पूरा आपको ये ट्रेल दिखाऊंगा। तो मैं पीछे उस रास्ते से आया हूँ, उधर रोड है और ये मेरे पीछे पार्किंग है। तो मिलते हैं आगे इस वीडियो में, और जब तक के लिए आप इस वीडियो का नज़ारा लीजिए। यहाँ पे तो काफ़ी एक तूफ़ान आया था 1-2 महीने पहले जिसका नाम फियोना था। उसमें बहुत सारे पेड़ टूटे थे। तो ये ऐसा लगता है पेड़ बाद में CBRM ने काट दिए हैं, जिसने भी यहाँ पे ये पड़े हैं बहुत सारे पेड़ कटे हुए। तो मैं अब ट्रेल के बिल्कुल बीच में आ गया हूँ। तो मेरे पीछे आप जंगल देख ही सकते हैं। अब मैं आ गया हूँ आगे ट्रेल में चलता चलता। मेरे पीछे रास्ता है। क्या ही मस्त नज़ारा है, शांति, पौधे, साफ़ सफाई। यहाँ पे आपको गंदगी नहीं मिलेगी। ये बहुत अच्छी चीज़ है जो मुझे लगती है। और मैं आज वॉक करने आया हूँ, जैसा आपको इस व्लॉग में लग रहा है। तो ऐसे ही नज़ारा देखते रहिए ट्रेल का, और मैं आपको आगे दिखा ही रहा हूँ। बने रहिए मेरे इस वीडियो में, और आगे जैसे और भी कुछ चीज़ आपको नहीं दिखेगी इस ट्रेल में, वो मैं आपको दिखाऊंगा। मौसम जो है वो -3 के आसपास है जो टेम्परेचर है। पर भाई मुझे व्लॉग तो बनाना ही होता है, तो फिर भी मैं मौसम की जितना नहीं सोचता, फिर भी मैं व्लॉग बनाने आता हूँ। क्योंकि मौसम तो चलता ही रहेगा, पर लाइफ थोड़ी रुकती है। तो आप लोग इस चैनल पे बने रहते हैं तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और तो आगे मैं बहुत चीज़ें दिखाता ही रहूँगा व्लॉग में। एक और एक इतना बड़ा पेड़ टूटा पड़ा है, उखड़ा पड़ा है ज़मीन से बाहर।
ये आगे ब्रिज आ गया है। मेरे पीछे आपको सब नज़ारा दिख ही रहा होगा वीडियो में। तो ऐसे जंगल मुझे बहुत पसंद हैं, और पानी हो, जहाँ बैठने के लिए जगह हो, शांति हो, तो मैं ऐसी चीज़ों में मैं आता रहता हूँ। मुझे मूवी देखना, पिक्चर देखना ये बिल्कुल पसंद नहीं है। बहुत कम पिक्चर देखता हूँ मैं। 5-6 साल हो गए मुझे कोई मूवी देखे हुए। पर हाँ, फ्री टाइम में मैं कोई डॉक्यूमेंट्री ज़रूर देखता हूँ, साइंस से रिलेटेड, ना कि कोई स्क्रिप्टेड स्टोरी या कोई मूवी है। ये चीज़ें मुझे जो मैन मेड हैं वो देखने की चीज़ें मुझे ज़्यादा मन नहीं करता। तो मैं नेचर मुझे पसंद है, और मैं नेचुरल चीज़ें ज़्यादा बिलीव करता हूँ। वाह, क्या ही दिन है आज का। पीछे पानी, इधर भी पानी, और बीच में मैं पुल पे खड़ा हूँ, बीच जंगल के बीच में। यहाँ दूर दूर तक कोई इंसान नहीं है, बिल्कुल घना जंगल है। और जैसे कि मैं तो देखो, मुझे तो डर लगता नहीं किसी चीज़ से, पर मैं अपना दिमाग और आंखें खोल के चलता हूँ। तो वैसे इस ट्रेल में कोई घबराने वाली बात नहीं है कि यहाँ जानवर होंगे, क्योंकि यहाँ लोग आते रहते हैं, और ऐसा कुछ होता तो यहाँ पे मेंशन होता कि भाई यहाँ पे बियर है, भालू है, या कोई और जानवर है। तो ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, तो ऐसी कोई घबराने वाली बात भी नहीं है कि कोई जंगल है, कोई जानवर आपको खा जाएगा। तो आज मैं सब आपको दिखा रहा हूँ ये, और जैसे जैसे जो भी चीज़ दिखती है वो उसको मैं वीडियो में बना लेता हूँ। ट्रेल का कुछ पार्ट इधर भी है, पर मैं उधर नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है। तो उसको लेके इन्होंने अपनी जो ट्रेल है वो क्लोज़ की हुई है। तो मैं आगे अब मैं आपको और बाकी बचा हुआ पार्ट इस ट्रेल का दिखाता रहा।
तो मैं आगे और रास्ते में आ गया हूँ। जैसे कि आप पीछे व्लॉग में देख ही रहे हैं कि अब बड़े बड़े पौधे हैं, पेड़ हैं यार यहाँ पे। ऐसे मनाली की तरफ मनाली में या हाई अल्टीट्यूड जहाँ पे माउंटेन है अपने इंडिया में, वहाँ पे होते हैं। आसमान में सूरज बिल्कुल भी नहीं निकला हुआ है। सर्दियों में यहाँ पे सूरज बहुत कम निकलता है, तो अभी सनी डे का यहाँ पे लोगों को बहुत इंतज़ार रहता है। अब मैं और आगे आ गया हूँ, पीछे पानी, वाह क्या ही मस्त है मेरे पीछे नज़ारा। और पीछे इधर से मैं आया हूँ। Hey guys, I meet a man in between my trail and I forgot my way and he's going to help me to find the way. So hi, hello. So he's a very nice person. As you know, the Canadians are very polite and they are very respectful. So I'm really very thankful to you. I got it here. We have all these younger wonderful people living here now. It's very good for us. Yeah. Do you know my family is worried about, like, I'm in mid of the forest and they think like there could be the wild animals over here. So it's not like that. So the people all each day come here, so it's safe. It's not like you don't have to worry about the wild animals in Canada. Some of the places have bears. In this park, there's no wild animals. Okay. There's birds and squirrels. Probably they will not hurt us, yeah. And some deer. Oh, some deers. Yeah. And there's no animals in Nova Scotia. Oh. That would hurt you. Okay. And I have, sorry. Carry on. There is black bear. Black bear? Yeah, but they won't go near you unless you're near their babies. Yeah. There's very... Yeah, they are shy. Yeah. They want to away from the humans. But if they have babies, so they're gonna mad on you. Yeah. So you usually came for a walk over here, or like sometimes? Yeah, I come here for my peaceful walks when I want peace, you know, quiet. Peace, quiet. I love it. It's very safe. I love nature. Like, I don't like movies, watching a screen.
and I love to like come. I want to come into the nature. As previous, I done the Green Link Park Trail. It is in the member too. Oh yes, yeah. Yeah. And now I came for this Baille Natures. Yeah. By the way, what is your name? Ron. Ron Gillis. Ron Gillis. And like, are you retired? Yes. Okay. Retired, yeah. From which profession are you get retired? I was a social worker. Oh. And I worked in the field of drug addictions and mental health. Okay, people like who are addicted to the drugs? Yes. So you help them to rehabilitate, recover from addiction. So, and my wife, yeah, she taught nursing at the CBU at the university. She taught at CBU? Yeah, for many years. She's retired now. What's her name? Sheila Prophet. Oh. Nursing. I also have a professor. Her name is Wendy's. She is also going to retire. I thought you are talking about that same woman, but you have a different. That's why we need young people. Yeah. So, like on internet, when I was in my country, I heard from the people like you are really gentle, welcoming. But when I came, I really experienced those things. Oh, that's good. Yeah. Yeah. That's good to hear. People help. Yes. Yeah, sorry. Carry on. Most people are very good. Yeah. But there's always a few people that are not so good. Bad apples are everywhere. But it's made a difference in our community. Yeah. There's just a new energy, positive energy. Okay. Majority of them are good. Yes. Yeah. So people will watch. Hi. Yeah. Hi. Yeah. People will watch in my country. You like, oh, I'm walking with a white man. What country are you from? I'm from India. Oh yes, okay. Yeah. Do you know anything about India? Oh yes, yeah. What do you know? Gandhi. Candy? The famous politician. Politician. Oh, yeah. He knows about politician. Yeah. Yeah. His name is? Gandhi. He walked all across India. Gandhi. Gandhi. Yeah. Yeah. Sorry. Yeah, Gandhi. Yeah. Yeah. He knows about Mahatma Gandhi. Oh yeah. Yeah. And India is very well known all over the world. Yeah. Yeah. I have a friend whose daughter goes to India. Oh. To buy cloth. Oh, to buy cloths, yeah. She makes dresses. Okay. And things like that, but she buys it directly from India. From the buyers, yeah. Oh. So I want to. It was nice to talk with you. Yeah. He has a nice ideas, and he told about that how many countries he traveled. He went to Belgium, Europe, all across the globe. Yeah. And I learned many things from him. He gave me a very good lesson, and he has a lot of experience of life. That was the main thing which I learned from him. Yeah. Thanks, boss. Okay. We're all family. Yeah. All family. Yeah. Okay, bye. Nice talking to you. Yeah, thanks. So this way. Yeah, I'm going this way. I'm just ending my vlog like okay, thanks. So अब मैं अपना vlog ख़त्म करने जा रहा हूँ. तो जैसा आपने देखा, मैंने यहीं से शुरू किया था और मैं पूरा इधर से गया और इधर से आ गया, पूरा चक्कर लेके इसका ट्रेल का. तो आपने देखी ट्रेल, पूरा मस्त नज़ारा था, पूरा मज़ा आया मुझे घूमने में. ऐसे लोग मिले, जब आप घर से बाहर निकलते हो तो आपको बहुत अच्छे लोग मिलते हैं. तो ये अंकल थे, अंकल क्या एक मतलब बुजुर्ग रिटायर्ड थे ये. तो इन्होंने मुझे बहुत अच्छी बातें बताई कि हमें सबको बराबर से देखना चाहिए. और अगर इन्होंने एक बहुत अच्छी बात लगी मुझे इनकी, अगर आप किसी भी देश में खुशहाली लाना चाहते हैं या किसी भी देश को डेवलप करना चाहते हैं तो आपको हर घर में खुशहाली लानी पड़ेगी या हर घर में डेवलपमेंट लाना पड़ेगा. आप पर्टिकुलर कुछ ही चीज़ों पे फोकस करके तो आप डेवलपमेंट नहीं कर सकते. तो आज के लिए इतना ही काफ़ी, और मिलते हैं अगले व्लॉग में.